सोने के 20 सिक्के। समझ नहीं आ रहा कि अपना मुंह बंद रखने के लिए ये रकम बहुत ज्यादा है या बहुत कम। जरा उसे तो देखो, उसने कपड़े कैसे काफी अजीब कपड़े पहने हुए हैं। कितना अजीब लग रहा है। पता नहीं कहाँ से आया है। धत, इन्हें मुझ पर शक हो रहा होगा। जानकारी इकट्ठा करने से पहले मुझे कपड़े बदल लेने चाहिए। दादी, हम शाम को जल्दी आ जाएंगे। पहले कुछ खिलाओ फिर बताऊंगा। हाँ, कुछ खिलाओ हमें। ये देखिए, ये मैंने आज सुबह ही तोड़े हैं। इस इलाके में हमारे दाम सबसे कम हैं। अच्छा हुआ कि मैंने जल्दबाजी करके हीरो बनने का नहीं सोचा। वैसे भी मुझे उस शाही परिवार पर थोड़ा शक हो रहा था। मुझे इस शहर में ज्यादा देर तक नहीं रहना चाहिए।